ये देखो रे भैया, बाहर आ गया, गाड़ी से निकलने का मौका भी नहीं दिया, इतना फास्ट आया, काम भी नहीं हो पाया है अभी तक, पूरा सूखा था अभी तक। देखो ऐसा था, इतना फास्ट आया, बारिश निकलने का मौका भी नहीं दिया है। बाहर आ गया, बाहर कैसे निकलूंगा, वहां तक जाऊंगा, भीग जाऊंगा। देख सकते हो कितना तेज बारिश हो रहा है।